जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मुजाहिद खान आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहता है। जैसे ही आप अपना वाईटी स्टूडियो एप्लीकेशन ओपन करेंगे, अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आपने चैनल बनाया हुआ है, छोटा है या बड़ा, पुराना है या नया, यू कैन नाउ चूज इफ यू वांट टू अलाउ थर्ड पार्टी कंपनीज टू यूज योर कंटेंट टू ट्रेन एआई मॉडल्स इन स्टूडियो सेटिंग। अच्छा, इस अपडेट का जो मकसद है मैं आपको ऐसे बता देता हूं। आज से 2-3 महीने पहले मैं अपने इसी चैनल के ऊपर वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने बताया था कि आप जो वीडियोस बना रहे हैं ज्यादा बनाओ, चैनल पे अच्छे काम करो, अब आपकी वीडियोस पूरी दुनिया भर में देखी जाएंगी। तो उसी के मुतालिक ये नोटिफिकेशन आ चुका है। आप अगर इजाजत देते हैं तो आपके कंटेंट को भी यूट्यूब की जो वो पार्टी कह रहा है थर्ड पार्टी, इसके बारे में मैं क्लिक करके अगली डिटेल बाद में आपको बताता हूं। अच्छा व्यूअर, कहना भूल गया था, इस तरह की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। जैसे ही आप लर्न मोर के ऊपर करेंगे क्लिक, तो ये अगली डिटेल पे आपको लेके जाएगा कि योर कंटेंट थर्ड पार्टी ट्रेनिंग्स। असल में मैं आपको इसकी कहानी ऐसे बता देता हूं कि एप्लीकेशन राइट होल्डर ऑन द वीडियो अलाउ द थर्ड पार्टी ट्रेनिंग, वीडियो प्राइवेसी सेटिंग इज पब्लिक, वीडियो कंप्लाइज विद योर यूट्यूब टर्म एंड पॉलिसीज। अब मैं आपको उर्दू में आपकी आसान जबान में समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको इस नोटिफिकेशन के मुतालिक सही तरह से समझ आ जाए। व्यूअर, यहां पर बहुत सारी जो है ना चीजें डिटेल्स दी गई हैं, मैं आपको अपने आसान अल्फाज में बताने की कोशिश करता हूं कि अब YouTube आपको ये कह रहा है कि आप अगर इजाजत देना चाहें तो आप इजाजत जरूर दें। यानी एक अल्ट्रा कंटेंट का ऑप्शन आपको जरूर जब वीडियो अपलोड करते हैं मिलता होगा एडिट के दौरान, जब वाईटी स्टूडियो में जाते हैं। मैं अभी आपको कोशिश करूंगा एंड पे दिखाऊंगा। वो कहता है कि अगर अब वहां पे हमको इस तरह का एक और ऑप्शन लेके आएंगे, अगर आपको उस थर्ड पार्टीज को अलाउ करते हैं तो मतलब आप और हम जो है ना अपनी वीडियोस को ऐसा समझते हैं कि ये माटी हैं और एआई और यूट्यूब के लायक की नहीं है। हम अपनी वीडियोस को गुजारे वाली वीडियोस कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। एआई को हमारी वीडियोस की भी जरूरत है और यूट्यूब ये कह रहा है कि अगर आप एआई को इजाजत दें तो आपकी वीडियो को भी एआई के तौर पर आगे यूज कर सके, इस्तेमाल करवा सके। बहुत मजा आने वाला है। मेरे चैनल पर बहुत सारी पहले भी इसके मुतालिक वीडियोस हैं और इंशाल्लाह आपको बाद में भी वीडियोस मिलेंगी और आपको आप भी बहुत ज्यादा अहमियत यूट्यूब देने वाला है। अगर आपका चैनल है और आप काम नहीं कर रहे थे तो अच्छा काम करें, अच्छी अच्छी वीडियोस बनाएं और आपको भी मौका मिलेगा। अल्लाह।